सुन भी सकते हो भाई, सब लोग देखना है। इधर देखा अपने आवाज, इधर से आवाज आ रही है, इधर से आवाज आ रही है। अभी तक हमने 2-3 बम फोड़े। अरे आर के भाई बम फोड़ो, जल्दी से बम फोड़े भाई साहब, आवाज आ रही है। मैं सोचा हूँ तो बम फोड़ो, 2-3 बम लाए, बम फोड़ो यार, मेरे को डर लग रहा है भाई साहब। आवाज देखो ना हैंग करके यार, जानवर तो है ही इधर यार। तो वही करो, बम फोड़ो यार अब करके भाई गॉड। अब ये सुअर की आवाज़ है, बाघ की आवाज़ है, कंफ्यूज है हम। सुनिए देखो इधर, हाँ इधर से आ रही है साइड से। कैसा हुआ कमाल यार। यहाँ पे लोग भी नहीं है यार, हम लोग ऐसी जगह पे है जहाँ पे बिल्कुल सुनसान है पूरा एरिया। आग जला रही है हमने बढ़िया करके, बढ़िया। डर तो भी लगता ही है ना, तो हम 3 जने सिर्फ इसमें यार। लाइट जला रखे हैं यहाँ पर। आर के भाई तुम बताओ ना, बम फोड़े ना, मैं तो कह रहा हूँ यार। एक फोड़ी अरे वो कब फोड़ोगा, आवाज़ अभी आ रही है इधर यार। जला दो यार, एक इधर जला दो। हाँ यार वही कह रहा हूँ मैं। जला दो, एक जला दो। तो अभी यार कहीं हम बाहर कहीं जा रहे हैं टेंट के, यहीं से बम फोड़ रहे हैं। देखो गाइस, सो गाइस यार हालत बहुत है, आवाज़ जैसी आ रही है तो उस साइड से है ना, यहीं से फेंको यार, यहाँ से उठ के। आवाज़ भी आ रही है, डर भी लग रही थी हम लोगों को। खतरनाक आवाज़ आ रही है। और भाई हमें गाइस इतना डर लग रहा है ना, टेंट के अंदर खाना पड़ रहा है, बाहर तो बहुत हालत ख़राब हो रही है, पूरा अंधेरा है चारों तरफ। फाइनल हमने लगा चुके हैं दोनों कैंपिंग टेंट बढ़िया करके, और हमारे कैंप पूरे रेडी है यहाँ पर भाई। फर्स्ट कैंप हमारा जीत भाई का, फिर आर के भाई का। और अभी हम लोग लकड़ी लेके आए थे, क्योंकि भाई सबसे पहले आग के लिए लकड़ी जरूरी है, और लकड़ी हमारे लिए थी नहीं। तो भाई अभी हमने जस्ट आग वाग जला के इससे पहले रेडी कर लिया। लकड़ी हमारे पास इतनी सारी हो गई है ना, तो मैं आपको दिखाई सकता हूँ। देखो जैसे कि लकड़ी इतनी सारी है यहाँ पर हमारे, कि रात भर चल जाएगी। और कैंपिंग टेंट मेरे भाई ने ऐसे लगा के दिखाऊँ मैं, देखो भाई कैंपिंग टेंट जबरदस्त लगा रखे हैं। और डर का माहौल तो वैसे यहाँ पर बहुत सारा है भाई। जंगल में हम आए, बीचों बीच जंगल में, और जंगल भी इतना घर है ना भाई, मैं बता नहीं सकता हूँ। देख सकते हो आप चारों तरफ जंगल किस तरह से हो रहा है भाई। देखो ये देखो, कुछ भी नहीं दिख रहा है यहाँ पर मुझे भी, ठीक है, चारों तरफ। तो वैसे अभी हम लोग थोड़ा थक चुके हैं, सुबह से कुछ खाया भी नहीं है, जो खाया था घर में ही खाया था। उसके बाद अब हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले बनाते हैं चाय वगैरह या कुछ मैगी वगैरह बनाते हैं। उसके बाद बनाएंगे अपना खाना वाना, और आग बढ़िया अगर जल रही है। और भाई डर मैं तो बता नहीं सकता हूँ, क्योंकि अभी जितने बता रहे थे 2-3 बार उनकी आवाज़ आई थी घर की, क्योंकि मैं तो लकड़ी काट रहा था, मुझे पता ही नहीं है। पर आवाज़ इतनी खतरनाक आ रही थी भाई सब, शायद जंगली सूअर था क्या था, वो तो भगवान ही जाने, मुझे नहीं पता। तो अभी हम तैयारी कर रहे हैं खाने पीने की, इसके बाद मिलते हैं आपको गाइस थोड़ी देर में। पहले बननी हमारी चाय बढ़िया करके, देखो पीछे कर दो। इस ठंडे ठंडे मौसम में चाय मिल जाता है, उसका मज़ा ही अलग है, कहते हैं ना। तो भाई पहाड़ी की खासा तुम्हें पता ही होगी, चाय मिल जाती है तो फिर उसका मज़ा ही अलग आता है। तो अभी भाई चूल्हे के सामने और भी गर्म चाय मिल रही है बढ़िया करके, देख सकते हो आप लोग। फाइनल हमारी सलाद कट चुका है, और यहाँ पर हमारे चावल बन चुके हैं। और बना रहे हैं हमारे आज जीत भाई, कुकिंग कर रहे हैं। आर के भाई सिर्फ देखने के लिए हैं चारों तरफ। मैंने बनाया चावल भाई, मैंने चावल तुमने बना, चलो यार क्रेडिट तुम ही ले लो, जिसने भी लिया मुझे नहीं पता। तो मैं तो भाई सब चारों तरफ मज़े रख रहा हूँ, और ये भाई लोग ही लगे पड़े हैं। चावल बढ़िया करके बन चुके हैं, देखो भाई ये देखो। और आग भाई लकड़ी देखो इतनी लंबी लेके आए हैं भाई ये लोग, मेहनत कर करके यार, बड़े करके कैंप अपना यहाँ चारों तरफ नज़र भी रखनी है ऐसे करके, देखो ये। तो गाइस तेल देख लो, ठीक है, और डालना है आर के भाई, ठीक है भाई साहब अभी जस्ट हम चिकन धो के आए हैं। और चिकन धोते क्यों है कैंप से दूर में, तुम्हें पता ही होगा, क्योंकि ना चिकन की स्मेल जो होती है, जो उसका पानी होता है ना, जानवर को सूंघ के बहुत जल्दी आता है। तो इसलिए चिकन हम यहाँ से मुश्किल से 200 मीटर दूर जाकर हमने चिकन धोया है। तो आप लोग भी कोई कैंपिंग मारो ना, चिकन अगल बगल मत धोना, जहाँ पर कैंप है ना वहाँ कभी मत धोना। और जो उसकी चिकन की हड्डी वगैरह जो भी होता है मतलब सामान, वो बाहर ही धो के आना, मतलब यार बाहर फेंक के आना, क्योंकि इतना डर जानवर का बहुत होता है। चिकन की खुशबू बहुत जल्दी आती है, ये है। तो अभी हमने चिकन में धो धा के आ चुके हैं, और हम यहाँ पर तड़का लगाना है चिकन का अपने, जैसे दाल का तड़का सुना होगा, ऐसे हम चिकन का लगाएंगे। चारों तरफ जंगल ही जंगल है, यहाँ पर ज़्यादा आवाज़ भी नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत सारी आवाज़ आ रही है यहाँ पर, आप लोग सुन सकते हो गाइस। पानी डालते ना थोड़ी देर से, पानी छोड़ेगा अभी नहीं। यहाँ देखो कैंपिंग के लिए भाई लोग आए अपने यार, थोड़ा अच्छा लगा, फील्ड अच्छा लगा मुझे कि यहाँ और लोग भी हैं यहाँ पर, सब लोग। अच्छा सब पॉलिको भाई लोग आप लोग
अच्छा कैंप अगर लाया किस में रहोगे फिर आप लोग? नहीं हम फुल नाइट किस हैं जंगला रात भर? मैं तो कह रहा हूँ महफिल ही बना लो और मजा आए फिर तो यार, साथ में बढ़िया है अपना और सही है। चलो अच्छी बात, अच्छा लगा यार तुम सबको देख के यार थोड़ा। देखो मैं तो कह रहा हूँ देखो तुम भी इंजॉय करना है हम भी इंजॉय करना है यार, थोड़ा मजा भी आएगा यार, क्योंकि हमारे कैंप में हम कैंप खाली है हमारा, है ना। ओके भाई लोगों, बहुत बहुत ओके भाई, अच्छा लगा आप लोग से मिलके यार। ओके भाई लोगों, भाई इतने रात में भी भाई लोग कैंपिंग ले आए हैं और ज़्यादा लोग हैं तो थोड़ा अच्छा फील भी हो रहा है कि यार थोड़ी हिम्मत भी आती है इंसान के अंदर। फट के ऐसा हाथ मारी थी जानवर की आवाज़ सुन के ना भाई गॉड, बहुत तगड़ी आवाज़ आ रही थी, तो इतनी खतरनाक डेंजरस आवाज़ आ रही थी ना, बहुत परेशान किसी चीज़ की आवाज़ आ रही थी भाई। मैं तो कैंप में चले गया, थोड़ी देर के अंदर बाहर आया, फिर कुछ भाई लोग आए, आपको दिखाया होगा मैंने, उन्हें देख के मेरे अंदर हिम्मत आई है भाई लोगों, और मेरी बैटरी भी लो होने लग गई है कैमरे की भी उसकी भी दोनों की। तो जस्ट अभी चिकन बना रहे हैं, चिकन बहुत टेस्टी बनाया भाई, तारीफ कर रहे हैं। जीत भाई कैसा बनाया चिकन? बहुत अच्छा बनाया है देखो chicken यार तो अब बहुत देखते हैं कैसा, ये है अभी सामने ही, बढ़िया। अब इसमें बस पानी फिर अब डालना खाना वाना खाते हैं, इसका भाई लोग से मिलने भी जाएंगे, महफिल बनाएंगे फिर अब रात को, और कुछ भी होगा देखते हैं जैसा भी होता है यार। बम फोड़ो जल्दी से, बम फोड़ो भाई साहब, आवाज़ आ रही है मैं से जाऊँ तो बम फोड़ो, 2-3 बम लाए, बम फोड़ो यार, मेरे को डर लग रहा है भाई साहब, आवाज़ देखो ना हैंकर के यार, जानवर तो हैं ही इधर यार। तो वही करो बम फोड़ो यार अब करके भाई गॉड। अब ये सुअर की आवाज़ है, बाघ की आवाज़ है, कंफ्यूज है हम। सुनिए देखो इधर हाँ इधर से आ रही है साइड से। कैसे कमाल यार, तो यहाँ पे लोग भी नहीं है यार, हम लोग ऐसी जगह पे है जहाँ पे बिल्कुल सुनसान है पूरा एरिया। आग जला रही है हमने बढ़िया करके, बढ़िया डर तो भी लगता ही है ना, तो हम 3 जने हैं सिर्फ इसमें यार, लाइट जला रखे हैं यहाँ पर। आर के भाई तुम बताओ ना बम फोड़े ना, मैं तो कह रहा हूँ यार। एक फोड़ो, अरे वो कब फोड़ोगा, आवाज़ अभी आ रही है इधर यार। जला दो यार, एक इधर जला दो, हाँ यार वही कह रहा हूँ, जला दो एक जला दो। देख सकते हो चिकन चावल बढ़िया करके, जो हर कहीं होता है हमारा फेमस कैंपिंग में। अभी हम वो लगाते हैं खाना, फिर बाहर खाते हैं बढ़िया करके, और बढ़िया हो रहा है यहाँ से देखो, कैंप है में हमारा, कैंप भी लगा है बढ़िया करके, बाहर खाते हैं सब लोग अपना खाना बढ़िया करके। एक कैंप ही है, 2 कैंप लगाए हैं, 3 जने बढ़िया करके भाई लोग। सीधे तो बढ़ना। भाई सारा हमारा खाना लग चुका है, और कैंप पे देख ही रहोगे आप लोग, खाना खाने की तैयारी चल रही है हमारे यहाँ पर, और बाहर इतनी आवाज़ आ रही है कि मतलब हमें कैंप के अंदर ही खाना खाना पड़ रहा है, क्योंकि डर, एक डर होता है ना जो जंगल में, आप लोगों को पता ही होगा डर किस तरह होता है, आप लोग जो कैंपिंग करते हैं उनको सबको पता ही होगा कि जंगल में लेपर्ड वगैरह जानवर का हमेशा डर रहता है, तो इसलिए हम लोग कैंप के अंदर ही खाना कर रहे हैं, क्योंकि बाहर आ रही आवाज़ है। आग हमने बढ़िया करे वहाँ चला रखी है अपनी, तो अब खाना ना खाते हैं, आप लोग के लिए भी है, आग जल बढ़िया जल गया, आप लोग के लिए भी खाना है, आप भी आइए, अब भी हमारे साथ खाइए थोड़ा बहुत चिकन चावल बढ़िया करके। जिसको पसंद नहीं है उसके लिए सॉरी, कुछ लोग को चिकन चावल पसंद नहीं होते, वेज खाना। और की भाई हमें गाइस इतना डर लग रहा है ना, टेंट के अंदर खाना पड़ रहा है, बाहर तो बहुत हालत ख़राब हो रही है, पूरा अंधेरा है चारों तरफ। और ये तो अच्छा हुआ रवि भाई लाइट लेके आए हैं, लाइट से हमारा काम चल रहा है, और हम सारे सब लोग लाइट लेके आए अपनी अपनी, तो उससे हमारा सारा काम चल रहा है। और लाइटें इतनी अच्छी हैं कि सारा हमारे साथ साथ चल रही है लाइटें, और बैटरी उनमें बैकअप काफ़ी अच्छा है। और गाइस खाते हैं, मिलते हैं यार गाइस आपको। पहले हम खाना ना खाते हैं, फिर अभी जीत भाई भी खाना वाना लगा रहे हैं उनको, वो भी खाते हैं, फिर हम भी खा रहे हैं अभी खाना, और बढ़िया करके मिलते हैं थोड़ी देर में, फिर आपको डर इतना हो रहा है कि अंदर ही खाना पड़ रहा है हमको खाना। तो खाना वाना खा लिया, बाहर फेंक के आते हैं, चिकन को भी वहीं फेंकेंगे जहाँ गदेर में जाके, क्योंकि यहाँ पास में रखना नहीं है बिल्कुल भी चिकन यार, दूर तक स्मेल जाती है ना इसकी। तो चलो फिनिश करके जाते हैं, मिलते हैं गाइस थोड़ी देर में आपको रूम पे आके। तो सो फाइनली भाई हमारा खाना पीना हो चुका है, और अब हो रही है हमारी सोने की तैयारी बढ़िया करके, जिसमें हमारे साथ आर के भाई हमारे जो साथ में टेंट में है, जो आर के भाई हमारे साथ है, तो अभी जस्ट हम सोने के लिए तैयारी हो रही है हमारी अंदर बढ़िया करके। मिलते हैं फिर आपको थोड़ी देर में जरा, तो अंदर चलते हैं। तो फाइनल भाई अब टाइम आ चुका है हमारा सोने का बढ़िया करके, हम सोने के लिए जा रहे हैं। सुबह मॉर्निंग में मिलते हैं जैसा भी हुआ, अभी तो रात में नींद आती नहीं आती वो तो बाद में देखेंगे सुबह मॉर्निंग, अभी हम सोने के लिए आ रहे हैं, मिलते हैं गाइस फिर आपको बाद में हम लोग। तो भाई जस्ट अभी आँख खुली है मेरी, ऐसा हो गया ना भाई साहब, पहले तो नींद नहीं आई मेरे को, अब नींद भी आई तो मेरी आँख जस्ट खुली भी, क्योंकि ना आवाज़ ऐसी आ रही ना भाई साहब, और क्या तो हो गया आवाज़ वाली, बहुत खतरनाक नींद ऐसी आ रही है, आँखें बंद हो रही है बट देखो ना हम बम फटा के भी लाए हैं, एक बम फोड़ते पहले बाहर जाके ना, 12 बजने वाला है, एक बम फोड़ देते हैं, फिर दोबारा बजाएगी तो एक बम और फोड़ेंगे भयंकर, और टेंट से बजाएगी, हिम्मत तो नहीं आ रही मेरी यार तुम्हारी। फटाखा फोड़ देते, देख लेते हैं, चलो अरे यार भानी यार मैं नहीं जाऊँ, तुम जा रहे हो चले जाओ यार, यहीं से फेंक देते हैं चला के, सबसे अच्छा। हाँ यहाँ से फेंक देते हैं। हाँ
मैं भी कर रहा हूँ। जीत भाई से बोलो ठीक है नहीं ठीक है यार अकेले में टेंट में। जीत भाई ठीक हो क्या? हेलो जीत भाई। हाँ ठीक हो? हाँ ठीक है। तो चलो ठीक है। पटाखा फोड़ ले यार, आवाज़ कैसी आ रही है? ऐसा यार चलो ठीक है हम जैसे भी करते हैं हम पटाखा बम फोड़ते पहले एक ना तो मिलते हैं यार भाई सब। मेन तो मुझे नहीं आने वाले मुझे लग रहा है यार। और क्यों भाई चलो ये देखो ना जो कैंप अंदर ऐसा कर रखा हम लोग। टाइम देख सकते हैं गाइस, 12 बजने वाले हैं, 4 मिनट बचे हैं मात्र। कहे यार हमारे यहाँ मार के भाई और हम सब लोग यार बड़े गए। देखो एक बम पहले फोड़ दिया हम लोग, 6 बम लाए थे। ये फोड़ते मार देगा अब साइड से है ना। यहाँ से फेंको यार यहाँ से फोड़ के। ये तो बम फोड़ने का देखा तुमने भी। हम फोड़ देंगे यहाँ पर एक जैसा ही रहेगा, थोड़ा शांत रहेगा माहौल यहाँ पर इसलिए। कैसा रहा? लेकिन यार जानवर भाग गया होगा अभी वहाँ से। जो भी है ना वैसे बम इसलिए हमने फोड़ा ना कि जानवर जो भी है वो भाग जाएगा यार। तो आवाज़ भी आई, डर भी लग रही थी हम लोगों को। खतरनाक आवाज़ आ रही है। पूरा हो जाता, अभी भी बुरा ही हो रहा है। क्या कह सकते हैं, अगर 5 लोग होते इतने मस्त से रहते ना, कोई डर नहीं। लेकिन यार 3 जने हैं, फिर भी बहुत ज़्यादा डर लग रहा है यार। अगर हम अकेले आते फट जाती है हमारी फट। ये अपने कैंप पीछे दिखा रहा हूँ, आग जो जल रही है हमारी। 12 बजे से कोशिश कर रहा हूँ मैं, 1:10 हो गया अभी तक नींद नहीं आई मुझे। आवाज़ ऐसे आ रही है मैं बता नहीं सकता हूँ ऐसे आ रहा बहुत ही खतरनाक। सुन भी सकते हो भाई सब लोग देखना है। इधर देखा अपने आवाज़ ऐसा लगा जा रही है, इधर से लगा जा रही है। अभी तक हमने 2-3 बम फोड़ दिए हैं, अभी 4 बम बचे हैं। सुबह तक रहना है यार, कैसा होगा हमारा। हर कोई तुम सो गई क्या? कहाँ नींद आ रही है यार, ये बजा बजा के लोग बोतल बजा रहे हैं, हम लोग बताओ किसी को भगाना पड़ रहा है। आवाज़ आ रही है, खड़खड़ आवाज़ आ रही है। बोतल बजा रहे हैं सब। मन तो कर रहा कि भाग के सीधे कहीं दूसरे के दुकान के आगे कैंप लगा के वहाँ सो जाएं, या किसी से रूम लेके वहाँ चले जाए। पर क्या करेगा यार, जाने कैंप जाने तो में भी करना तो ही पूरा है। जंगल ही जंगल है। 3-4 किलोमीटर का तो जंगल ही होगा जाते जाते। जो इसका ट्रैक है ना जंगल में आने का, वो 2 या 3-4 किलोमीटर का है। और अभी आवाज़ सुनो, आवाज़ आवाज़ किसकी आवाज़ आ रही है यार? जला दी सब्जी ना, अभी जल्दी रहना चाहिए। तो भाई गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हो चुकी हमारी सुबह 1। और भाई बाहर का नज़ारा दिखा रहा हूँ, ठंडा इतना हो रहा है। रात में नींद भी बहुत मुश्किल से आई थी मेरे को आज। जीत भाई तो मज़े से सो रहे थे, हमारे आर के भी सो गए थे कुछ देर के लिए। और ये देखो भाई आग भी बची, ठंडा देखो, और सुबह सब उठ गए हैं भाई। तो भाई टेंट से आ गए हम बाहर अब। और रात कैसी कटी वो तो आप लोग जानते ही होंगे भाई सब। आपसे मुलाकात होती रही है हर घंटे में, हर थोड़ी देर में। रात तो भाई साहब कभी खड़खड़ इधर हो रहा, खड़खड़ कभी इधर जंगल में, कभी खड़खड़ जंगल में, कभी इधर। भाई गॉड। और जीत भाई तो मज़े से सो रहे थे, पर हमारे लकड़ियों ने भी बहुत साथ दिया यार भाई साहब। जो हम लाए जंगल में भाई, सबसे पहले कहते हैं ना आग जलाना, बहुत बड़ा साथ दिया हमारा इसमें। तो अब लोग हम सनसेट दिखाने जा रहे हैं। जरा वो सामने दिख रहा होगा आपको, कितना प्यारा दिख रहा होगा ये दिखाने जा रहे हैं, कितना प्यारा दिख रहा होगा आप लोग देख सकते हो गाइस। और मेरा ब्लॉग भी कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया, शायद 2 पार्ट में रखना पड़ेगा मुझे ऐसा लग रहा है। बोर होने वाला ब्लॉग नहीं है, बट क्योंकि ना रात कैसी घटी है वो मुझे पता है। रात में खतरा, और फर्स्ट नाइट थी, बहुत डेंजरस थी यार भाई गॉड। ये भी जो भी था हमारे साथ, आवाज़ इस तरह से कि बाहर निकलने का मन नहीं करता कभी भी। तो भाई जैसे कि आपको बताइए पहाड़ों में ज़्यादातर क्या मिलता है हमें सुबह मॉर्निंग में? मुर्गियाँ, जंगली मुर्गियाँ। और इतनी सारी आई ना सामने, जंगली मुर्गियाँ बहुत सारी है। मैं दिखाता हूँ आपको किससे कहते हैं जंगली मुर्गियाँ, कुछ लोग को तो पता ही नहीं होगा।
ये देखो सामने जंगली मुर्गियाँ घूम रही हैं यहाँ पर, देखो ये दिख रही होंगी आपको। कैंपिंग हमें सब रेडी हो गई है, सब पैकिंग कर रहे हैं हम लोग, सामान सारा पैक कर लिया है, बस कैंप समेटना है। और हमें अभी ज़रूरत है हमें चाय की, तो अभी जस्ट अभी चाय पे बनाई है हमारे जिद भाई ने और सर्व करें जिद भाई हमारे चाय। तो भाई जस्ट अभी चाय की चुस्की ली जा रही है हमारी बढ़िया करके, देख सकते हो बहुत मज़ा आ रहा है इस मौसम में भाई। ठंडा खिलो टोपी देखो बोला आर के भाई, आर के भाई पैकिंग कर लेते हैं। ओके। तो भाई फाइनल हो चुकी है हमारी पैकिंग, और हमने भाई आग को भी चारों तरफ से इस तरह घेर दिया, जैसे आप लोग देख ही रहोगे कि मतलब फैले ना इस तरह से। और जिस भाई ने पैकिंग कर लिया, कैंपिंग पूरी तैयारी हो गई हमारी। घर जाने की वापसी मिलते हैं फिर आपको हम बाइक में, फिर जस्ट थोड़ी देर में अपने घर को। टाटा बाय बाय। तो सो फाइनल भाई पहुँच चुका अपने नीचे, जहाँ पर मैं बाइक खड़ी करी थी, देख सकते हो आप लोग इस। और अपनी वीडियो को यहीं एंड करते हैं कुछ अच्छे पलों के साथ, और कुछ परेशानियाँ जो हमारे साथ हुई कैंपिंग में, क्या क्या होना चाहिए क्या क्या सब देख रख के, जो भी हुआ नेक्स्ट टाइम सब चीज़ें ध्यान में रखनी है। और जब भी नाइट कैंपिंग हो तो भाई बहुत सारी सुविधा चाहिए जिसके लिए होनी चाहिए, जैसे कि इस बार भी था सब कुछ था, ऐसा कुछ नहीं है, बट थोड़ी और होनी चाहिए अच्छा बेहतर। तो उसी के लिए हम वीडियो अब समाप्त करते हैं, यहाँ पर एंड करते हैं। तो आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बिना सब्सक्राइब करें ना जाएं। और जितना प्यार दे सकते हो भाई लोग प्यार देना मुझे, जो आपको पसंद है कुछ भी है जो आपको अच्छा लगता है उसी पे मैं बेस पे मैं आपका ब्लॉग बनाऊँगा।